तो कैसे हो आप सब लोग। तो बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को कॉर्डलेस ड्रिल मशीन के बारे में बताया था, लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन और कुछ टूल्स हैं उसके बारे में बताऊंगा। थंबनेल तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो चलिए यार सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो कि मेरी बात को मान लेना प्लीज़। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके सबसे पहले, और आप लोग भी इन्फॉर्मेशन गेन कर सको और आप लोग जल्दी से ये सामान खरीद सको और नॉलेज गेन कर सको। तो चलिए यार सीधा वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। लेकिन टॉपिक पे आने से पहले मैंने एक ऑनलाइन स्टोर खोला हुआ है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का। जिसको सामान चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ जाके क्लिक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारा सामान मिल जाएगा। ठीक है, तो चलो यार मेन टॉपिक पे आते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये टूल बॉस की टूल किट है, जो कि मैंने पिछली वीडियो में भी दिखाया था, लेकिन मैंने 2 पीस मंगाया था। वो उस वीडियो में था जो वो अलग है, ये वीडियो में जो है वो अलग है। तो ये बॉस की कंपनी का भाई ड्रिल बिट सेट है पूरा। इसका मॉडल नंबर X50 आप देख सकते हैं। इसमें आपको सारी स्पेसिफिकेशन ड्रिल बिट्स की नॉलेज वगैरह मिल जाएगी, कटर वगैरह मिल जाएगा आपको, टाइटेनियम कोटेड ड्रिल बिट मिल जाएगा, इसमें आपको मसूरी ड्रिल बिट मिल जाएगा, और इसमें एक होल बिट मिल जाएगा। आप देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे साइज़ वगैरह सब दे रखा है, 60 mm, 7, 10 mm वगैरह सब दे रखा है आपको। प्रोफेशनल टूल किट है ये एक तरह का, जो आप बड़े बड़े जो प्रोफेशनल होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं इसका। तो इसमें कोई डाउट की बात नहीं है कि आप लोगों को ये ख़रीदना चाहिए कि नहीं ख़रीदना चाहिए, क्योंकि ये मेरा बजट था। मैं काफ़ी टाइम से इसे रिसर्च कर रहा था ख़रीदने के लिए। तो भाई फाइनली आप लोग देख सकते हैं जो चीज़ है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो भाई A1 है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको थोड़ा सा इसलिए सहला फुसला लूँ, दिखा दूँ मैं आप लोगों को, थोड़ा सा देख लो। तो इसमें आपको मैनुअल वगैरह सब मिल जाएगा। इसमें कितने आइटम मुझे तो पता ही नहीं है, शायद 50 आइटम है आई थिंक, मुझे कंफर्म पता नहीं, इसीलिए से मॉडल नंबर 50 रखा हुआ है इसका, X50। तो चलो यार शुरू करते हैं। तो देख लो ये कुछ हैं इसमें आपको लकड़ी होल करने के लिए बिट मिल जाएंगे, अलग से टाइटेनियम बिट्स मिल जाएंगे। इसमें आपको टाइटेनियम कोटेड होते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं। और बॉश कंपनी की बात करें तो भाई मार्केट में कोई भी हो मुझे उससे मतलब नहीं, लेकिन मुझे बॉश कंपनी की ड्रिल बिट्स काफ़ी ज़्यादा पसंद है। उसके बाद आपको ईंट वगैरह में होल करने के लिए आपको मसूरी ड्रिल बिट दे दी जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ स्क्रू ड्राइवर का किट, ये इसका जो पूरा आपको वीडियो देखना है, स्पेसिफिकेशन देखना है, तो आप मेरी पहली वाली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने कॉर्डलेस ड्रिल मशीन के बारे में बताया है। चलो यार फाइनली अपने मेन टॉपिक पे आते हैं। तो भाई ये है मेरे पास बॉश का ड्रिल मशीन, जो कि 500 वाट का है। इसका मॉडल नंबर आप लोग देख सकते हैं, इम्पैक्ट ड्रिल मशीन GSB 501 देख सकते हैं आप लोग अच्छे से। अगर आप पता करना चाहते हैं, इसमें और भी बहुत तरह के टूल्स आते हैं। इससे आप हैमर ड्रिल मशीन भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ हैमर इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग। बाकी इसकी RPM की बात करें तो RPM इसमें आपको 2600 RPM मिल जाएगा। 500 वाट का है। बाकी इसमें स्पेसिफिकेशन वगैरह दे रखा है, आप लोग देख सकते हैं कहाँ का है ये। इसका प्राइस देख सकते हैं 3, इसमें शायद मुझे कंफर्म दिख भी नहीं रहा है। तो अगर आपको इसके पता करना है ओरिजिनलिटी क्या है, तो ये देख सकते हैं आप लोग। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये QR कोड दे रखा है। तो आप जब आप इसे स्कैन करेंगे, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि कौन सी चीज़ ओरिजिनल है, कौन सी लोकल। अगर ओरिजिनल होगा तो ये आपको सीधा बॉश वाले के वेबसाइट पे ले जाएगा सीधा, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन देगा। बाकी मॉडल नंबर आप लोग देख सकते हैं 500 वाट का है, जो कि मेरे लिए तो काफ़ी बढ़िया है, और आप लोग अपने हिसाब से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलो ये देखो RPM इसमें 2600 RPM लिखा हुआ है, और 1.5 से 13 mm तक की ड्रिल बिट आप इसमें यूज़ कर सकते हैं आराम से। मैं एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं, मैं जो वीडियो बना रहा हूं, मैं इसलिए वीडियो नहीं बना रहा हूं कि जो मैं दिखा रहा हूं आप वही ख़रीदो। आप अपने बजट के हिसाब से ख़रीदना, जो भी आपका बजट बनता है। लेकिन मैं आपको बस एक बता रहा हूं कि क्वालिटी के मामले में बॉस और ब्लैक एंड डिकर इज़ द बेस्ट। इंडिया में सबसे बेस्ट ये दो कंपनियाँ सबसे ज़्यादा आगे हैं। बाकी अदर कंट्री में तो बहुत सारी हैं, मकीता है और डिवोल्ट हैं, स्टैनली हैं, बहुत तरह की कंपनी है जो कि आपको टूल्स अवेलेबल कराते हैं, काफ़ी अच्छी, काफ़ी हैवी क्वालिटी की। तो फाइनली मैंने ड्रिल मशीन तो भाई निकाल ली है। तो चलो इसको निकालने के बाद गत्ता इसका साइड करते हैं। तो भाई इसकी फिनिशिंग देख लो, मैंने ब्लू कलर की मंगाई है। ज़्यादातर ये ब्लू कलर में ही आता है, क्योंकि बॉस का जो लोगो है वो भी ब्लू कलर में ही है, रेड एंड ब्लू। तो देख सकते हैं इसमें आपको 1.5 से 2 मीटर वायर मिल जाता है, जो कि 1100 वाट का लोड झेल सकती है। इसमें आपको एक ड्रिल चक का कैप मिल जाता है, सेफली आप इसे लगा सकते हैं, कोई इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। बाकी इसकी देखें बिल्ड क्वालिटी, इसमें आपको एडजस्टेंट मोड दे दिया जाता है।
इसमें देखो ये देखो नोज़ दिया हुआ है जिससे आप एडजस्ट कर सकते हैं, इसे क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज दोनों चला सकते हैं। इसमें एक बटन दिया हुआ है जिससे आप अगर आपको कंटिन्यू ड्रिल मशीन चलानी है तो आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो ये कंटिन्यू चलने लग जाएगा, और दोबारा प्रेस करेंगे तो ये रुक जाएगा। जब आप अपने हिसाब से इसे चलाएंगे तभी ये चलेगा। तो भाई देख लो फाइनली, ये देखो 1.5 मीटर का आपको वायर मिल जाता है इसमें एडजस्टेबल नोज़ है, पर ये मुझे नहीं पता ये किस काम आता है। अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। बाकी मैं कंटिन्यू वीडियो डालने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। और देखो भाई अब तो मेरे पास इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन भी हो गई है, कोडलेस ड्रिल मशीन भी हो गई है। हाँ सॉरी, इसके बारे में तो बताना भूल ही गया आप लोगों को। ये देखो ये ड्रिल की है, ये ड्रिल की चक की है जिससे आप इसमें ड्रिल बिट सेट कर सकते हैं आराम से। 1 mm 0.5 mm से लेके आप 13 mm तक आराम से लगा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो भाई स्पेसिफिकेशन तो बहुत हो गई। अब आपको मैं बता दूं कि आपको ये लेनी चाहिए, तो भाई मैं आपको बता दूं हाँ भाई बिल्कुल लेनी चाहिए। अगर आपका बजट इतने का है तो आपको ये बिल्कुल लेनी चाहिए, और ले लो मैं तो कह रहा हूँ, क्योंकि ऑफ़र चल रहा है 15 अगस्त और रक्षाबंधन का। तो बस यार आज के लिए इतना काफ़ी है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको कोई इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट चाहिए तो मैंने स्टोर ओपन किया है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो बस यार अपना ध्यान रखना, टेक केयर एंड गुड बाय। मिलता हूँ अगली वीडियो में, अपना ध्यान रखना।